बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आने वाले मज़ीद 24 से 48 और 72 घंटों के दौरान भी आज रात से मंगल 6 अगस्त से लेकर 7, 8 और 9 अगस्त के दौरान मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में जारी रहने वाली मज़ीद मानसून बारिशों के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हों। रिपोर्ट के मुताबिक पिछले 24 घंटों में सबसे ज़्यादा बारिश नारोवाल में 101, गुजरात 79, शेखुपुरा 65, कराची में 77, मीरपुर ख़ास 62, दादू 60, जबकि खुजदार 67 और सिब्बी में 41 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई। नाजरीन, बारिशें अभी ख़त्म नहीं हुई। आने वाले मज़ीद 24 से 48 और 72 घंटों के दौरान भी मंगल 6 अगस्त से लेकर 7, 8 और 9 अगस्त के दौरान कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और सूबा पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ मज़ीद मूसलाधार बारिशों का इम्कान है। जबकि आने वाले मज़ीद 24 घंटों के दौरान भी कराची समेत सूबा सिंध और बलोचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं कहीं गरज चमक के साथ मज़ीद बारिश का इम्कान। नाजरीन, नोट फरमा लें कि 24 घंटों बाद सूबा सिंध और बलोचिस्तान के ज़्यादातर इलाकों से मानसून बारिशों के सिलसिले काफ़ी हद तक कमज़ोर हो जाएंगे। सिर्फ कहीं कहीं बारिश के इम्कानात होंगे और अब आने वाले 3 से 4 रोज़ के दौरान मानसून बारिशों का ज़्यादा फोकस मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों की तरफ रहेगा, जिसके ज़रिए असर कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा समेत सूबा पंजाब के ज़्यादातर बालाई, वस्ती और मुख्तलिफ जनूबी इलाकों में रोज़ाना की बुनियाद पर गरज चमक के तूफ़ान तश्कील पाने और मुख्तलिफ इलाकों में कहीं 20-30 मिलीमीटर से लेकर 50 मिलीमीटर और बाज़ इलाकों में 50 से 100 मिलीमीटर तक बारिश का इम्कान भी है। मतलब अपने इलाके का मौसम जानने के लिए शहर का नाम कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़।